हेलो फ्रेंड्स, आप सभी के कमेंट्स और लाइक्स को देखकर मुझे बहुत खुशी होती है कि मेरी जानकारी किसी के काम आती है। कुंदा के फूल के बारे में आज मैंने वीडियो बनाया है। इसकी पत्तियां इतनी लंबी लंबी होती हैं, देखने में तो ये चमेली जैसा ही होता है। एक और भी होता है कुंदा, जिसकी कि पीछे की डंडी हल्की गुलाबी होती है, उसका भी वीडियो मैंने शेयर किया था। इसकी लंबी लंबी पत्तियों की वजह से ही मुझे ये बहुत सुंदर लगता है। इसमें खुशबू नहीं होती है और ये कटिंग से लगाया भी नहीं जा सकता है। इसके रूट्स के पास से ही नई नई ब्रांच निकलती है। ये गुच्छों में खिलते हैं। इसमें एक साथ ढेर सारी कलियां आती हैं और एक एक दो दो फूल खिलने शुरू होते हैं और फिर सारे खिलने लगते हैं और काफ़ी दिनों तक खिले रहते हैं। इसमें हम छोटी छोटी अगर कटिंग कर दें जहाँ पे सूखे हुए हैं और जो फूल खिल चुके हैं, तो नए नए वहाँ पे ग्रोथ होती रहती है, जिसकी वजह से ये फूलों से भरा हुआ बहुत ही अच्छा लगता है। आज मैंने ये वीडियो इसलिए बनाया है कि इसकी एक डंडी टूट गई थी, जो कि थोड़ी सी जुड़ी हुई थी। इसके लिए मैंने सोचा कि जैसे बहुत पहले मेरे कुछ माली लोगों ने बताया था कि इसमें अगर हम थोड़ी सी मिट्टी लगा दें और उसको किसी चीज़ से बांध दें, तो वो रूट्स जो है वो थोड़े दिन तक चल सकती है और हो सकता है बाद में भी चल जाए। इस डंडी में काफ़ी सारी कलियां आई हुई थी, इसलिए मैंने सोचा कि मैं ये तरीका अपना के देखती हूँ। तो मैंने भी थोड़ी सी मिट्टी ली, जो कि ज़रा चिकनी मिट्टी थी, उसको हल्का सा गीला किया और दोनों डंडियों को एक दूसरे के पास रख कर और इस मिट्टी की सहायता से इसको अच्छी तरह से चिपका दिया। जैसे कि हम लोग इंसानों के भी हाथ पैर की हड्डियों को जोड़ लेते हैं, उसी तरह से ये तरीका भी नेचर का बनाया हुआ है। शायद ना भी जुड़े, लेकिन जितने फूल हैं वो खिल जाएंगे और अगर खिलेंगे तो मैं ज़रूर आप सभी के साथ शेयर करूँगी। इस मिट्टी को लगाने के बाद मैंने सेलो टेप से इसको धीरे से चिपका दिया। चाहे तो थोड़ा सा प्लास्टिक पतला सा फाड़ के या किसी पतले कपड़े की सहायता से भी इसको बांध सकते हैं। अभी तो ये सीधा हो गया है। इसमें छोटे छोटे कलियों के गुच्छे हैं, जो कि मुझे ख़राब लग रहा था कि ये टूट जाएगा तो ख़राब हो जाएगा। मैं कोशिश करूँगी कि इन्हें बचा सकूँ। पौधों को जड़ से लगाना और बीज से उगाना मुझे ज़्यादा पसंद है, ख़रीद के मैं कम लगाती हूँ। मुझे एक्सपेरिमेंट करने में ही ज़्यादा अच्छा लगता है। इसकी जो सूखी सूखी डंडियाँ हैं और जो ख़राब पत्तियाँ हैं, इनको कैंची की सहायता से बहुत आराम से काट दिया है, ताकि वहाँ से नई नई ग्रोथ हो सके। छोटी छोटी ग्रोथ हर पत्ती के पास होती रहती है और जो डंडी होती है वो पूरी फूलों से भर जाती है। इसमें खुशबू नहीं आती है, लेकिन इसका रंग बहुत ही सुंदर लगता है और जब ये खिलता है तो चारों तरफ ये फैला हुआ सफ़ेद रंग का बहुत ही सुंदर दिखाई देता है। प्लास्टिक के पतली सी पट्टी से मैंने इसको ऊपर से बांध दिया है, ताकि वो सेलो टेप खुल ना जाए। पानी से वो खुल भी सकता है और हल्का सा स्प्रे मार दिया पानी का। थैंक यू फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा।